अरे यार, यहाँ पर कितना खाना है, मैं सभी को खा लूंगा। अरे चंपा, तू यहाँ पर क्या कर रहा है? ये सब क्या कर रहा है तू? अरे ये सब असली खाना नहीं है, यहाँ से उठ जा। अंकल, तुम कुछ खरीद के दो ना, मेरे घर पे मुझे खाने नहीं देता है। दोस्तों, मैं इस बच्चे को तो जरूर खाना ला के दूंगा, और आप लोग भी अगर बच्चे से प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अरे चंपा, तुम ये क्या कर रहे हो? ये लो, तुम्हारे लिए खाना लेकर आया मैं। अरे लो, इसको ले लो, जाके खाओ, जल्दी से ले लो ये यार, वहाँ पर बैठ के खाना। दोस्तों, ये अंकल कितना अच्छा है, मेरे लिए खाना लेकर आ गया। दोस्तों, इस अंकल के लिए तो वीडियो को लाइक कर देना। अरे मैं इसको भी थोड़ा सा खाना दे देता हूँ, ये ले, एक खाना खा ले। अंकल, तुम कितना अच्छे हो, तुम्हारा वीडियो को जरूर सब लोग लाइक और सब्सक्राइब करेगा।